हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल टॉप आयुर्वेदिक टिप्स में। दोस्तों, आज मैं आप सभी को गले में खराश को खत्म करने का एक बेहद आसान घरेलू उपाय नुस्खा बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, अक्सर बदलते मौसम में या फिर शीत गर्म की वजह से हमारे गले में खराश जैसे होने लगता है या फिर सर्दी में भी हमारे गले में खराश महसूस होती है। दोस्तों, आपको तुलसी के पत्ते लेना है। जी हाँ दोस्तों, आप तुलसी के पौधे से उसकी पत्तियों को निकाल लें। दोस्तों, इन पत्तियों का सेवन आप दिन में 3 से 4 बार करें। आप देखेंगे आपके गले की खराश दूर हो जाएगी। इसके अलावा एक छोटा टुकड़ा अदरक लें। अब इसे भून लें। अच्छी तरह भूनने के बाद रात को सोते समय खाना खाने के बाद इसे मुंह में 15 मिनट तक रखते हुए धीरे धीरे चबाएं। दोस्तों, इसे चबाने के बाद आपको बहुत राहत मिलेगी। ऐसा 1 से 2 दिन तक करें। खांसी दूर हो जाएगी व गले की खराश दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की बेहद महत्वपूर्ण जानकारी। ऐसी जानकारियाँ आपके साथ शेयर करते रहेंगे। यदि आपने हमारे चैनल टॉप आयुर्वेदिक टिप्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।